أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم اینڈ ا ویری گڈ مارننگ ٹو آل آف یو آئی ہوپ آل آف یو ول بی ٹیکنگ کیئر آف یور سیلز اینڈ ڈوئنگ یور ورک ویری پراپرلی نیٹلی فالوئنگ دا کریکٹ فارمیشن In our first lesson, we had done the new terminologies of unit number 1 and I hope all of you have learned the spellings of new terminologies. So let's have a review of our new terminologies. Our first word was skeleton. Number 2, spine. Number 3, jawbone. Number 4, ribs. Number 5, organs. Number 6, lungs. Number 7, breathe. Number 8, stomach. And our last word was spine. I hope कि आप सब ने ऐसे ही spellings लिखे होंगे और neat neat काम किया होगा. इसके अलावा हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था that all of us are blessed with 5 senses. We all have 5 senses. Number 1, sight. Number 2, hearing. Number 3, smell. Number 4, taste. And number 5, touch or feel. And our senses work with the help of our sense organs. We have 5 sense organs. Number 1, eye. We all have 2 eyes to see different kinds of things. Our eyes help us to see. Our second sense organ is ears. We all have 2 ears to hear different kinds of sound. Number 3, nose. We all have 1 nose to smell the things. Number 4, tongue. We all have 1 tongue to taste the things. And number 5, skin. We have skin which help us to feel the things, to touch the things. These are our 5 sense organs. What is an organ? An organ is that part of our body which performs a special job. For example, our heart. Our heart is an organ which pumps and supplies blood to all parts of our body. This is a picture of our heart. Our heart pumps and supplies blood to all parts of our body. We also have organs which help us to breathe. Lungs are the organs which help our body to breathe. We breathe with the help of our lungs. And other organ of our body is stomach. Stomach is an organ of our body which helps the body to digest the food. It helps the body to digest the food. I hope ki sari baatein aap sabko samajh aa gayi hongi. Today we will start the reading of unit number 1 and we will read page number 2 and 3. So take out your books, your new Oxford Primary Science Level 2. Open page number 2 and write down day and date on the top of your page. Write down day and date on the top of your page. Today is Tuesday, 7th July 2020. Today is Tuesday, 7th July 2020. And I'm giving you 5 seconds to prepare your books for reading. 1, 2, 3, 4, and 5. Take your pencils in your hands and read with me unit number 1, the human body. Human body varies in size and shape. ह्यूमन बॉडी अपनी साइज और शेप में एक दूसरे से अलग होती है, डिफरेंट होती है. वेरीज का मतलब होता है डिफरेंट. ह्यूमन बॉडी वेरीज इन साइज एंड शेप, कि ह्यूमन बॉडी एक दूसरे से अलग होती है साइज में और शेप में.
पीपल कैन बी टॉल और शॉर्ट, लोग लंबे हो सकते हैं और छोटे हो सकते हैं, वीक और स्ट्रॉन्ग, स्लिम स्मार्ट से कमज़ोर से हो सकते हैं और स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं, बट ऑल ह्यूमन बीइंग्स हैव सिमिलर बॉडी पार्ट्स, लेकिन तमाम ह्यूमन बीइंग्स के बॉडी पार्ट्स सेम होते हैं। क्या पढ़ा हमने कि ह्यूमन बॉडी, इंसान का जो जिस्म है वो शेप में और साइज में एक दूसरे से अलग हो सकता है। कुछ लोग हाइट, कुछ लोगों की बड़ी होती है, लंबे हो सकते हैं, कुछ लोग छोटे होते हैं, कुछ लोग वीक होते हैं, कुछ लोग स्ट्रांग होते हैं, लेकिन जितने भी ह्यूमन बीइंग्स हैं उन सब के बॉडी पार्ट्स सेम होते हैं। नाउ व्हाट आर ह्यूमन बीइंग्स? ह्यूमन बीइंग्स क्या होते हैं? जितने भी इंसान होते हैं, चाहे कोई मर्द है, औरत है, लड़का है, लड़की है, कोई बुज़ुर्ग है, जितने भी इंसान हैं उनको हम ह्यूमन बीइंग्स कहते हैं। ठीक है, समझ आया आपको? व्हाट आर ह्यूमन बीइंग्स? ह्यूमन बीइंग्स तमाम जो इंसान होते हैं, चाहे कोई लड़का है, लड़की है, मर्द है, औरत है, उन सबको हम ह्यूमन बीइंग्स कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि हमारी बॉडी में कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। आवर बॉडी हैव मैनी पार्ट्स। सबसे पहले हम पढ़ेंगे बोन्स के बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारी बॉडी में बहुत सारी बोन्स होती हैं और हमारी तमाम बोन्स मिलकर क्या बनाती हैं? हमारी बॉडी का स्केलेटन। और मैंने आपको ये भी बताया था कि जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होती हैं उनकी बॉडी में 300 बोन्स होती हैं, और जो एडल्ट बॉडी होती है, जब हम समझदार हो जाते हैं, तो हमारी बॉडी में 206 बोन्स होती हैं। द बोन्स ऑफ योर बॉडी मेक अप योर स्केलेटन। आपकी बॉडी की बोन्स आपका क्या बनाती हैं? स्केलेटन बनाती हैं। द बोन्स ऑफ आवर बॉडी मेक अप आवर स्केलेटन। अ स्केलेटन हेल्प अस टू स्टैंड अपराइट एंड गिव्स शेप टू द बॉडी। स्केलेटन हमारी बॉडी की हेल्प करता है कि हमारी बॉडी स्ट्रेट रहे और हमारी बॉडी की शेप बनाता है। स्केलेटन हेल्प्स आवर बॉडी टू स्टैंड अप स्ट्रेट एंड इट गिव्स शेप टू आवर बॉडी। आई होप आपको ये बात समझ आ गई होगी स्केलेटन का क्या काम होता है। स्केलेटन हमारी बॉडी को हेल्प करता है ताकि हमारी बॉडी स्ट्रेट रहे और हमारी बॉडी की शेप स्केलेटन की मदद से बनती है। Every time we walk, sit on a chair or bend, we are using our bones. जब भी हम कोई movement करते हैं, कोई भी काम करते हैं, हम चलते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, चीज़ों को उठाते हैं, कोई भी काम हम करते हैं, तो हम किसकी मदद से करते हैं? Bones की मदद से। हमारी bones हमें help करती हैं ये तमाम काम करने के लिए। When we become an adult, We have 206 bones in our body. जब हम बड़े हो जाते हैं, समझदार हो जाते हैं, तो उस वक्त हमारी बॉडी में 206 bones होती हैं। I hope आपको ये बात क्लियर होगी। bones के बारे में हमने पढ़ा कि bones का क्या काम होता है। bones हमारी बॉडी की शेप बनाती हैं और हमारी बॉडी की हेल्प करती हैं कि हमारी बॉडी स्ट्रेट रहे, और तमाम bones मिलकर हमारी बॉडी का skeleton बनाती हैं और हमारी बॉडी में 206 बोन्स होती हैं। डू यू रिमेंबर? मैन एंड वुमेन, बॉयज़ एंड गर्ल्स आर कॉल्ड ह्यूमन बीइंग्स। ऑल ह्यूमन बीइंग्स हैव सिमिलर बॉडी पार्ट्स, बट वी लुक, थिंक एंड बिहेव डिफरेंटली फ्रॉम ईच अदर। कह रहे हैं कि जितने भी लोग होते हैं, जितने भी इंसान हैं, चाहे मर्द हैं, औरत हैं, लड़का है, लड़की है, उन सबको हम ह्यूमन बीइंग्स कहते हैं और उन सब के बॉडी पार्ट्स सेम होते हैं। लेकिन हर कोई अपने दिमाग से सोचता है, हर कोई दिखने में एक दूसरे से अलग होता है, हर एक अपना बिहेवियर होता है जो एक दूसरे से अलग होता है। वी ऑल हैव सेम सिमिलर बॉडी पार्ट्स, बट वी ऑल लुक डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर। ये बात आपने याद रखनी है, दैट वी ऑल लुक डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, बट वी ऑल हैव सिमिलर बॉडी पार्ट्स। Now, come towards page number 3 पे आ जाएं। Muscles and joints. Bones do not work alone. Bones अकेले काम नहीं करती। Alone का मतलब होता है अकेला, तन्हा। जैसे कि अगर आप कभी घर पे हो
और आपके मम्मी पापा बहन भाई आपके घर पे ना हो और आप अकेले घर पे हो, तो हम क्या कहते हैं? दैट आई एम अलोन एट होम, मैं घर पे बिल्कुल अकेला हूँ या अकेली हूँ। बोन्स डू नॉट वर्क अलोन, बोन्स अकेले काम नहीं करती, दे मूव विद द हेल्प ऑफ मसल्स एंड जॉइंट्स। बोन्स को मूव करने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक है मसल्स और दूसरा जॉइंट्स। बोन्स किन दो चीज़ों की हेल्प से मूव करती है? नंबर वन मसल्स एंड नंबर टू जॉइंट्स। जॉइंट्स एंड मसल्स हेल्प अस टू मूव। व्हाट इज़ अ जॉइंट? द प्लेस वेयर टू बोन्स मीट इज कॉल्ड अ जॉइंट। जॉइंट किसे कहते हैं? हमारी बॉडी का वो हिस्सा जहाँ पर दो बोन्स मिल जाती हैं उसको जॉइंट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल लुक एट दिस पिक्चर, यू कैन सी दैट देयर आर टू बोन्स विच आर मीटिंग टूगेदर एंड दिस वन इज दिस बोन एंड सेकेंड इज दिस वन। यहाँ पर हमारी बॉडी की दो बोन्स मिल रही हैं और इस पार्ट को कहते हैं जॉइंट। The place where two bones meet is called a joint. आप सबके books पे ये वाली picture बनी हुई है, आप देख सकते हैं कि ये joint है, एक bone ये वाली है और एक ये वाली है, इस place पे आके ये दोनों मिल रही हैं, इसको कहते हैं joint. The place where two bones meet is called a joint. Joint की मदद से हम move करते हैं, अगर हमारी body में joints नहीं होंगे तो हम move नहीं कर सकते। फॉर एग्ज़ाम्पल आवर हैंड्स, आप सब अपने हैंड्स को देखें, आपकी जो फिंगर्स हैं, आपकी हैंड्स के ऊपर जो फिंगर्स हैं उनमें इस तरह की एक प्लेस है जिसको जॉइंट कहते हैं। ऑन योर हैंड दिस प्लेस इज कॉल्ड अ जॉइंट, दिस इज अ प्लेस विच इज़ कॉल्ड अ जॉइंट एंड यू कैन मूव योर हैंड्स विद द हेल्प ऑफ योर जॉइंट्स। When you want to pick up something, when you hold a pencil, when you write, when you draw something, all these activities are done with the help of joints. ठीक है, joints हमारी body को move करवाती हैं और joints के बगैर हम कोई भी movement नहीं कर सकते। Joints help us to move or to pick up the things. Okay, clear? The place where two bones meet is called a joint. वो जगह जहाँ पे दो bones मिल जाती हैं उनको joint कहते हैं। Joint help the skeleton to move. Joint हमारे skeleton को move करने में help करवाती हैं। They allow us to walk, run, bend or lift things. Bones हमारे body में क्या क्या काम करती हैं? जहाँ जहाँ पे हमारे joints होते हैं हम सिर्फ अपनी body का वो part move कर सकते हैं और इन्हीं जॉइंट्स की मदद से वी कैन वॉक, वी कैन रन, वी कैन बैंड, वी कैन लिफ्ट द थिंग्स। जैसे कि ये पिक्चर्स आपको नज़र आ रही हैं आपकी बुक्स पे। अब देखें यहाँ पे नंबर वन पे द बॉय इज़ वॉकिंग, वी आर एबल टू वॉक विद द हेल्प ऑफ जॉइंट्स विच आर प्रेजेंट इन आवर लेग्स। नंबर टू पे आप देखें ये गर्ल, इसने अपनी लेग्स जो हैं वो बेंड की हुई हैं। वी आर एबल टू बेंड आवर लेग्स विद द हेल्प ऑफ जॉइंट्स। नेक्स्ट थर्ड पे यहाँ पे बॉय ने एक चीज़ कैरी की हुई है, उठाई हुई है, ये किस लिए इसने उठा लिया? क्योंकि जॉइंट्स हैं जिससे हम अपनी बॉडी को मूव कर सकते हैं अप एंड डाउन और हम चीज़ों को ऊपर उठा सकते हैं या नीचे रख सकते हैं। उसके बाद फर्स्ट पिक्चर में देखें कि एक बॉय अपनी जो लेग्स हैं उनको बेंड करके बैठा हुआ है। ठीक है, अगर जॉइंट्स नहीं होंगे तो हम ये सारे काम नहीं कर सकेंगे। समझ आया आपको कि मसल्स और जॉइंट्स क्या हैं? मसल्स हमारे हमारे जिस्म की वो स्किन होती है, वो पार्ट होता है जिसकी मदद से हम कोई काम कर सकते हैं। ठीक है, अगर सिर्फ बोन्स होंगी तो सिर्फ बोन्स तो नहीं ना मूव कर सकते, जाहिर बात है उसके ऊपर कोई स्किन होगी जिसकी मदद से बोन्स जो है वो काम करती हैं। मसल्स हमारी बॉडी के वो पार्ट्स हैं जिनको हम कहते हैं हमारी काम करने में हेल्प करते हैं। ठीक है ना, जॉइंट्स, जॉइंट्स क्या है? ऐसी जगह जहाँ पे दो बोन्स मिल जाती हैं उस प्लेस को हम जॉइंट कहते हैं। डू यू नो सम इंसेक्ट्स हैव स्केलेटन्स आउटसाइड देयर बॉडीज, सच स्केलेटन्स आर कॉल्ड एग्जोस्केलेटन्स। कह रहे हैं कि कुछ इंसेक्ट्स ऐसे होते हैं
जिनकी बॉडी में बोन्स नहीं होते। अब इंसेक्ट्स किन को कहते हैं? इंसेक्ट्स होते हैं कीड़े मकोड़े, छोटे छोटे से कीड़े मकोड़े जिनकी बॉडी में बोन्स नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल बटरफ्लाई, बटरफ्लाई इज एन इंसेक्ट। आपने देखा होगा कि बटरफ्लाई की बॉडी में कोई बोन नहीं होती। लेडी बर्ग इज एन इंसेक्ट, लेडी बर्ग में भी हमने कभी नहीं देखा कि कोई बोन हो। एंट्स जो होती हैं हमारे घर पे, जहाँ पे कोई मीठी चीज़ गिर गई फटाफट से बहुत सारी एंट्स इकट्ठी हो जाती हैं, तो एंट्स आर ऑल्सो इंसेक्ट्स बिकॉज दे डू नॉट हैव बोन्स। फ्लाई जो मक्खी होती है, इसी तरह से जो मॉस्किटो होता है मच्छर, इन तमाम चीज़ों में बोन्स नहीं होती। जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होते हैं जिनमें बोन्स नहीं होती, उनको हम इंसेक्ट्स कहते हैं, ठीक है। और इंसेक्ट्स जो हैं उनमें बोन्स नहीं होती, तो उनकी बॉडी को क्या चीज़ प्रोटेक्ट करती है? उनकी बॉडी के आउटसाइड पे एक हार्ड सी कवरिंग होती है जिसको हम एग्जोस्केलेटन कहते हैं। क्या कहते हैं? एग्जोस्केलेटन विच प्रोटेक्ट्स एन इंसेक्ट बॉडी। आई थिंक आपको क्लियर होगी होगी ये चीज़। नेक्स्ट देखें, कॉन्सेप्ट चेक, फिल इन द ब्लैंक्स। नंबर वन, द स्केलेटन ऑफ एन एडल्ट इज मेड अप ऑफ डैश बोन्स। जो एडल्ट होता है इंसान, समझदार जब हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो उसकी बॉडी में कितनी बोन्स होती हैं? इट हैज 206 बोन्स। टेक योर पेंसिल्स इन योर हैंड्स एंड राइट डाउन 206। इस ब्लैंक में नंबर वन में आप लिखेंगे 206। नेक्स्ट नंबर टू, यू नीड डैश एंड डैश टू मूव योर बोन्स। आपको अपनी बोन्स को मूव करवाने के लिए किन दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? फर्स्ट ब्लैंक में हम लिखेंगे मसल्स, फर्स्ट ब्लैंक में लिखें मसल्स, और सेकेंड ब्लैंक में लिखें जॉइंट्स। फर्स्ट ब्लैंक में आप लिखेंगे मसल्स और सेकेंड ब्लैंक में आप लिखेंगे जॉइंट्स। यू नीड डैश एंड डैश टू मूव योर बोन्स, यू नीड मसल्स एंड जॉइंट्स टू मूव योर बोन्स। नेक्स्ट, ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी। देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ ऑर्गन्स इन अवर बॉडी। ऑर्गन इज दैट पार्ट ऑफ अवर बॉडी विच परफॉर्म अ स्पेशल जॉब। Different parts of the body do different jobs. हमारी body के मुख्तलिफ हिस्से मुख्तलिफ किस्म के काम करते हैं। Each job is done by a special body part or organ. हर एक काम एक special body part करता है जिसको कहते हैं organ. जैसे कि heart, heart is an organ. उसका काम अलग होता है दूसरे organ से। इसी तरह से lungs, stomach, हर एक का अपना अपना काम होता है। सम ऑफ दीज ऑर्गन्स आर इनसाइड योर बॉडी एंड कैन नॉट बी सीन। और कुछ ऑर्गन्स आपकी बॉडी के अंदर होते हैं जिनको आप देख नहीं सकते। क्लियर होगी ये चीज़। अब हम एक दफ़ा अपना सारा लेसन दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। आज हमने पढ़ा दैट द ह्यूमन बॉडी इज डिफरेंट इन शेप एंड साइज। हर इंसान की बॉडी एक दूसरे से डिफरेंट होती है। और हमारी बॉडी में बहुत सारी बोन्स होती हैं। हमारी बॉडी की तमाम बोन्स मिलकर स्केलेटन बनाती हैं। ऑल द बोन्स ऑफ आवर बॉडी मेक अप अ स्केलेटन एंड स्केलेटन हेल्प आवर बॉडी टू स्टैंड स्ट्रेट एंड इट गिव्स शेप टू द बॉडी। वी हैव 206 बोन्स इन आवर बॉडी एंड आवर बोन्स डू नॉट मूव अलोन, दे नीड मसल्स एंड जॉइंट्स टू मूव। What is a joint? A joint is a place where two bones meet. And muscle is that part of our skin which allow us to do a kind of work. When we are able to do some work, we are doing that work with the help of our muscles and joints. उसके बाद हमने exoskeleton के बारे में पढ़ा। The insects. Insects are those living things which do not have bones in their body. Insect उन कीड़े मकोड़ों को कहते हैं जिनकी बॉडी में बोन्स नहीं होती और उनकी बॉडी के बाहर एक हार्ड सी कवरिंग होती है जिनको एग्जोस्केलेटन कहते हैं। वो उनकी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं।
उसके बाद थोड़ा सा हमने ऑर्गन के बारे में पढ़ा, दैट ऑर्गन्स आर दोज पार्ट ऑफ आवर बॉडी विच परफॉर्म अ स्पेशल जॉब एंड ऑल द ऑर्गन्स परफॉर्म डिफरेंट जॉब फ्रॉम द अदर ऑर्गन्स, और हर ऑर्गन का काम दूसरे ऑर्गन से डिफरेंट होता है. सो बेटा, दिस वॉज अवर टूडेज लेसन एंड आई होप कि आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ आ गई होंगी. नाउ इट्स टाइम फॉर योर डायरी. टेक आउट योर डायरी एंड नोट डाउन योर डायरी. योर साइंस डायरी इज रीडिंग ऑफ पेज नंबर 2 and 3. आपने पेज नंबर 2 और 3 की रीडिंग करनी है, तमाम रीडिंग करके सुनानी है अपने घर पे, ठीक है? और जो वर्ड्स आपको मुश्किल लगेंगे उनको आपने बार बार रिपीट करना है. ओके, हैव अ नाइस डे, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.